السلام علیکم. خوشی ہے اظہار، خوشی ہے اظہار. خوشی کیسا بیان کرتے لوگ، ہنستے ہوئے بیان کرتے، انہیں دکھ میں کیسا کرا دے گے. اور کیا بچا، خیریت کہاں ہے بڑے بھائی؟ کیا بولوں بھائی، اللہ کا دیا اتنی دولت ہے، اتنا پیسہ دیا اللہ، میں کہاں خرچہ کروں سمجھ میں نہیں آ رہا. اتنے بلڈنگ خرید کیا بھائی، میرے پاس کم سے کم 100 کروڑ روپے کی دولت ہے. اب میں بیوی کو بچوں کو لندن گھمانے کے واسطے لے کے جا رہا ہوں مال. تمہارے کو ایک کام کرو نا استاد، تم بھی جاؤ، ایک کام کرو تمہارے ڈرائیور کو بھی دے دو پیسہ. وہ تمہارے پاس کیا کریں گے بولو. ارے رو رہے ایک بار، کیا کروں بھائی، بہت پیسہ ہے اس لیے رونا رہا. تم بھی تیار ہو جاؤ، پاسپورٹ ویزا لے کے چلو. سیدھا لندن پہنچ گئے. اب لندن میں شاپنگ کرنی بیگم کی. اب بیگم کا کیریکٹر دیکھیے، وہ بھی رونے والی ہے. سیدھا بھی عجیب ہے، یہ لے لو اور یہ نیکلس لے لو. بچہ ڈیڈی ڈیڈی ڈیڈی، میرے کو نہ ڈیڈی آئی فون ہونا ڈیڈی، وہ بھی ڈائمنڈس کا، وہ بھی 1 کروڑ کا ہے. ہاں بیٹے لے لے. عجیب کیریکٹر ہے، زوردار تھالیاں اس کے لیے. دنیا میں ہر طریقے کے لوگ، مگر فلم ایکٹر کے حساب سے لوگ بولے کہ بھائی کچھ کامیڈی سنی گئے. تو ہمارے ساتھ جو آئے ہیں شہباز خان، نور بھائی، وہ بھی بہت اچھے کامیڈین ہیں، اسٹینڈ اپ کامیڈین ہیں، میمکری بھی کرتے ہیں. اور عاطف ان کے ساتھ میں آئے ہیں، وہ بھی بہت اچھے آرٹسٹ ہیں. مزہ آ رہا نہیں آ رہا؟ نہیں آ رہا تو بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں. اب میں آ گیا نا، خالی کراہ، کنگار، موت، میت، لاش، جنازہ، ڈولا، کفن، تدفین، چلا، چٹی، زیارت، چہلو، آخری ہلا کے رکھ ڈالیں گے خالی. جنگل کے راجا، شکار کرنا آپ کی عادت ہے، آپ گھاس کیوں کھا رہے؟ وہ تو شیر ہلو کان میں آگے بڑھا. کس کو بھی نکو بولا، میں بکری کے ویزے پہ آ گئے. ایک اور ہمارے دوست ہے، یہ میں اپنے پرسنل خصے لاتا ہوں بھائی، دوسروں کے اوپر میں جاتا ہی نہیں. بعد میں آبجیکشن نہیں ہونا، پرسنل دوستوں کے خصے لاتا ہوں. زیادہ گر گیا، لے کے جیب میں رکھ لیں. آپ غلط جگہ پہ پیا کر رہے ہیں. پھر جائے گا تیزاب سے کلیاں کر کے وہ ایسا ہو گیا ان کا. تو سب سے پہلے بلٹ بائک، جو اپنی پرانی والی کک والی، وہ اسٹارٹ کیسے ہوتی ہے؟ بلٹ ادھر آئیں گے بھائی بتائیں گے. بلٹ بائک اپنی پرانی اسٹارٹ کیسے ہوتی ہے؟ کک والی. تھوڑا توجہ چاہوں گا، امید ہے آپ کو آواز پسند آئے گی. بلٹ بائک اسٹارٹ ہو. موبائل فون آج کل اتنا ضروری ہو گیا ہے کہ نیند میں سے اٹھے تو پہلے اس کا ذہن کچھ بھی نہیں سوچتا، میرا فون کیا رکھے ہوا ہے. نیند میں سے اٹھا بندہ، السلام علیکم، کیسے آپ لوگ؟ اچھے ہیں؟ میں بھی اچھا ہوں. تو اچھا نہیں ہے، تو بور بچہ ہے. یہاں پہ بھی شروع کر دیا، تانے ماننا. یہاں پہ تو بھی چھوڑو. اگر میں تیرے کو یہاں پہ چھوڑا تو تیری بہن میں کو وہاں پہ پکڑ لیتی. کیا بے عزتی کر رہے میری، عزت سے بات کرو. بیٹے بے عزتی اس کی ہوتی جس کی کوئی عزت رہتی، تیری کئی کی عزت ہے رے؟ ایسا بولے تو پھر تمہاری بھی عزت بے عزتی کوئی بھی نہیں کر سکتا. ہاں پھر کیا بولا رہے لونڈے؟ ہاں مذاق کرا بھائی جان. اچھا بھائی جان، مذاق کر رہا تو؟ ہاں تیرے ساتھ بھی بہت بڑا مذاق ہوا سر کا دکھ رہا میرے کو. اس کے جیسے لوگ آ رہے تھے جو کوئی بھی نئی چیز لینے سے پہلے پوری مارکیٹ میں پوچھ کے آتے، بھائی بیچے تو کتنے آتے، بھائی بیچے تو کتنے آتے، بھائی بیچے تو کتنے آتے. ہاں تمہارے سے سیکھا میں. جو سیکھنے کی چیزاں نہیں سیکھتا. ہاں جہیز لینا ہے. ہاں جہیز لیتا؟ ہاں بھائی جان. کیا کیا لیتا جہیز میں؟ میں نہیں، الماری لیتا ہوں، پلنگ لیتا ہوں، کار لیتا ہوں، ہیرو ہونڈا کی بائک لیتا ہوں، اور ارے 15 تولے سونا لیتا ہوں، اور بہت بہت پیسے لیتا ہوں، اور اتنے چیزاں لیتا ہوں بھائی جان. اتنے سب چیزاں لے رہے آپ؟ ہاں لیکن ایک چیز بھول گئے آپ. کیا بھائی جان؟ شرم.
शर्म है तेरे को, लालत है तुम्हारे ऊपर मियाँ। अरे मियाँ किसी की बच्ची से अगर निकाह कर रहे, अगर शादी कर रहे तो उसके घर वालों को दे के शादी करो, हराम है जहेज लेना, शर्म है तुम्हारे को। देखो मियाँ आजकल निकाहों के लिए कितनी परेशानी, कितना मुश्किल खड़ी कर दे रहे लोग। शादी बोलते कि अरे नहीं भाई पैसे जमा करके करना है, कहीं के पैसे जमा, यहाँ मस्जिद में निकाह खानी करो, वलीमा अपने रिश्तेदार के हिसाब से करो। सही बोले, जहेज लेना हराम है, लानत है, थू है तुम्हारी जिंदगी पे, मर्द रह के जहेज ले तैयार हो, थू। माफी चाहता हूँ भैया, मेरे को ये बातें कोई भी नहीं समझाए थे, मैं आज के बाद ये जहेज की दिमाग में बात लाता हूँ नहीं, और है नहीं, और है नहीं, मैं खुद मेहनत करके कमा के पैसे दे के करके लेके आता हूँ भैया। ये हुई ना बात, आप लोगों के लिए भी एक मैसेज है, दूसरों तक जरूर पहुंचाइए, जहेज एक लानत है, इससे बचने की कोशिश करिए और दूसरों को भी तरबियत दीजिए। जाते जाते एक और बात बोलना चाहूंगा, आदमी और इंसान में क्या फर्क रहता है? आदमी वो है जो अपने लिए जीता है और इंसान वो है जो दूसरों के लिए जीता है। और आजकल आजकल टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई, मॉडर्न इतना जमाना हो गया, हमारे बच्चे भी किसी से कम नहीं है। कुछ ऐसे ही कीमती हीरे नगीने बच्चे मैं आपके खिदमत में लाया हूं, तो बच्चों की हौसला अफजाई करिए, जोरदार तालियां बच्चों के लिए, बच्चों बच्चों। अस्सलामुअलैकुम नूर भाई। वालेकुम अस्सलाम खाला, खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बादाम बादाम बादाम, कच्चा बादाम, एकदम कच्चा, धूप में सुखाने की जरूरत है उसको। मोबाइल पड़ी गुलू पाजी दे गदम पाय तोड़ा हाथ वाल तालान से दीवार चे ये चबन का समान समान गुल बादाम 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 कच्चा बादाम हमारे जीवु बादाम बादाम ताचा बादाम। क्या बात है, तालियां। चलिए थैंक यू, जाइए मेरे, बहुत अच्छा दिखा, बहुत अच्छा बच्चे परफॉर्मेंस करें। तो अभी हम लोग आए हैं तुर्कीश रेस्टोरेंट में और यहाँ पर बेहतरीन मस्कत अल खुरम, मस्कत अल खुर अल खुरम अल खुरम सबर बाबा साले फोटोशूट चल रहा है यहाँ पे। शेन भाई, हमारे इस्माइल भाई, आतिब भाई, आतिब भाई, थैंक यू। الاخت الشيماني بابا انا اقدر يجابلنا ما ردنا دوينا ايربورنا سونا سونا فتاخ داري انت بخت الله الحمد لله بہترین پرفارمنس ہو گیا الحمد لله اور عاطف بھائی موت ڈال لے تبر بھائی زبردست پرفارمنس کرے اور بہت بہترین سکسس شو ہوا ماشاءاللہ سے جتنے لوگ آئے تھے سب لوگ بہت خوش ہو گئے الحمد للہ اور اب ہم لوگ آ گئے ये वो बातें चलेंगे इंशाल्लाह शाला उसके बाद सो जाएंगे, कल क्या है वो कल बताएंगे। 3 बज रहे अभी तो इंडिया के 4:30 हो रहे, 1.5 घंटे का फर्क है, सो जाएंगे फौरन। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू, आप तमाम को जुम्मा बहुत बहुत मुबारक। जुम्मे का दिन है और माशाल्लाह से हम लोग जो है अभी नमाज हो गई अल्लाह के करम से, अभी जाएंगे हम लोग जाने वाले फार्म हाउस पे, वहाँ पे कुछ एक पार्टी है कहते हैं, फार्म हाउस पे जाके देखेंगे फार्म हाउस का मंजर, यहाँ का फार्म हाउस कैसा रहता, और उसके बाद जाएंगे थोड़ी शॉपिंग करेंगे और उसके बाद क्या क्या है वो भी देखेंगे। तो चलिए चलते हैं, ये देखिए जिब्बा, मैं भी शेख दिख रहा हूँ, मैं भी शेख दिख रहा हूँ, कौन तो हैदराबादी दिख रहा है, क्या बात है, क्या बात। चलिए चलते हैं, सामान चेकआउट हो रहा है हमारा होटल से और होटल रूम अभी खाली हो रहा है। तो अभी होटल से हम लोग चेकआउट कर रहे हैं, हुसैन भाई और आतिफ भाई, और यहाँ पर है रफी। सलाम अलैक, तैयारी हादा इंडिया। जुम्मे की नमाज के बाद हम लोग निकले फार्म हाउस को जाने के लिए और रास्ते में बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत मंजर हमारे को देखने को मिले और पहाड़ी इलाकों से भी हमारा गुजर हुआ और अच्छे अच्छे स्ट्रक्चर्स, अच्छे अच्छे मकान और अच्छे अच्छे चीज़ें हमारे को देखने को मिले जिसको देख के बहुत मज़ा आया। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत मस्जिद, ये है यहाँ की बहुत ही खूबसूरत मस्जिद। तो हम लोग जा रहे थे फार्म हाउस को, अचानक हमारे को इन्फॉर्मेशन मिली कि वहाँ पर ओवर क्राउडेड हो गया, लोग बहुत ज़्यादा आ गए हैं, तो वहाँ पर अभी हम कैंसिल करके अभी हम जा रहे हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, दोपहर के
शाम के 4 बजे हम जा रहे हैं ब्रेकफास्ट करने, क्योंकि हम लोग लेट उठे सो के। और ये देखिए ओमान का सबसे बड़ा मॉल, मॉल ऑफ ओमान, ये हमारे सामने है। अभी हम लोग आए हैं रेस्टोरेंट में, यहाँ पर खाएंगे खाना। हमारे साथ है तबर भाई। खाएंगे खाना उसके बाद गाएंगे गाना। राती भाई और वहाँ पे चल रहा है काम। अभी हम लोग आए हैं अबायास लेने के लिए। यहाँ पर बेहतरीन स्टोर है अबाया की, देखिए आप एक से एक अबाया यहाँ पर है। अबायास अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई किधर है? और एक आ रहे नीचे। अभी हम लोग आ गए हैं समंदर के पास, गुर्रम बीच। देख सकते हैं आप, ये समंदर है अरेबियन सी। यहाँ से आपको गोवा, मुंबई और आंध्र प्रदेश कहीं पर भी जा सकते हैं आप शिप में बैठ के, लेकिन जाने के ऐसे बहुत दिन लगते हैं। तो यहाँ पे हम लोग आए रात में, दिन में आते थे तो ज़बरदस्त मज़ा आता था, वीडियो वीडियो स्लोमो स्लोमो मार के छिंदिया कर डालते थे। लेकिन कल हम लोग की फ्लाइट है इसलिए रात में आए हम लोग, एक बार देख लेंगे, ये भी आप लोगों को बताएंगे व्लॉग में बोल के। तो देख सकते हैं आप ये समंदर। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मजा आया यहाँ पर, खा लिए पी लिए, मस्त चाय भी मिली यहाँ पर। क्या नाम था भाई वो कैफे का? नहीं नहीं कैफे का नाम फिल्ली, फिल्ली फिल्ली कैफे में जो है हम लोग चाय भी पी लिए। माशाल्लाह मसाला टी बेहतरीन थी और बहुत अच्छा दिखा भाई आके यहाँ पर। एक पीसफुल एरिया है और बहुत प्यारी कंट्री है माशाल्लाह। अभी हम लोग है वाटर फ्रंट और यहाँ पर सी साइड व्यू के साथ रेस्टोरेंट्स और बहुत सारे यहाँ पे शॉप्स है जहाँ पे लोग आके अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करते हैं। अरे लड़कियों का है उस्ताद, वो बच्चियों का है वो। हाँ जी, तो बच्चियाँ लेने क्या है वो स्पॉट। तो अभी तबर भाई की फ्लाइट जो है आज है, तो तबर भाई अभी जा रहे हैं हम लोग है ओमान एयरपोर्ट पे। अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना मेरे जिक्र का जुबान पे सुबह। शहबाज को छोड़ के मैं मस्कत से जा रहा हूँ। ज़्यादा रो लिया क्या? अस्सलाम वालेकुम, इस वक्त हम लोग आए हैं इधर एक दुकान है जिसमें हलवे है एक से एक। ये काजू का हलवा है, ये अखरोट का हलवा है, ये कई का है, अंजीर का है ये। हाँ ये अंजीर का हलवा है, ये बादाम बादाम और ये केसर ज़ाफ़रान। तो यहाँ पे आके आप बैठ के हलवे टेस्ट कर सकते हैं, उसके बाद ऑर्डर दे सकते हैं यहाँ पर। अस्सलाम वालेकुम। सलाम, कैसा हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे ये शॉप है। अल दीवानिया। अल दीवानिया, ये एरिया कौन सा है? एरिया सी, सी पे अल दीवानिया, ये यहाँ की निशानी है जो कि यहाँ का एक साइन बोल सकते हैं आप। अस्सलाम वालेकुम, हमारे साथ है अभी मोहम्मद ओमान के, हमारे ग्रेट पर्सनालिटी ऑफ द ओमान माशाल्लाह। बहुत अच्छा दिखा आपसे मिलके, आई फील गुड गुड अल्हम्दुलिल्लाह। नूर भाई बोलते, नूर भाई बोलते जहाँ जहाँ
सुई सुई नहीं घुसती नहीं घुसती वहाँ वहाँ सब्बल घुसाते सब्बल गुला है सब्बल गुला है सब्बल गुला है माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह खैर अस्सलाम वालेकुम आप पैसे नहीं लेते बोल रहे हलवे के खाली दुआ दे दो बोल रहे जो जो उमान आते हैं ये दुकान में आ जाओ नूर भाई का नाम लो फ्री में मिलता सब कुछ अल दीवानिया फॉर ओमानी स्वीट और आप लोग यहाँ पे आके जब भी ओमान आए या जो भी लोग ओमान में रहते हैं मस्कत यहाँ पर जरूर आइए थैंक यू ब्रदर थैंक यू सो मच जज़ाकअल्लाह खैर अल्लाह खुश रखे हमेशा आपको इंशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम जज़ाकअल्लाह खैर अस्सलाम वालेकुम नूर भाई हमारे साथ फैजान भाई है जो कि हमारे को बहुत घुमाए फिराए और हम लोग अभी हलवे भी लिए और जो है कॉफ़ी भी पिए और बहुत मज़ा आया थैंक यू सो मच बहुत बहुत ग्रेट पर्सनालिटी है हमारे फैजान भाई और स्पेशली थैंक्स टू लईक भाई जो कि भाई को एक कॉल पे भिजाए और लईक भाई बहुत फॉलोअप करे थैंक यू सो मच लव यू लईक भाई अल्हम्दुलिल्लाह थैंक यू वेरी मच हबीबी वेलकम टू मस्कत जज़ाकअल्लाह हम लोग जा रहे हैं एयरपोर्ट को पूरी पैकिंग वैकिंग हो गई सब चीज़ें हो गए और गाड़ी भी आ चुकी है लगेज भर चुका है आतिफ भाई रेडी लगेज भर चुका है हम लोग भी रेडी चलिए गाड़ी में रखेंगे सामान वो हो गया क्लियर है बोले हो गया क्लियर बोले खत्म करके आ गए बोलो खलब खत्म करके गए क्या हुसैन भाई पे करे बोल के बोल रहे हैं एक सेकंड लेके आ जाओ बात कर एक मिनट अस्सलाम वालेकुम तो चलिए आज ओमान का इस साल का आखिरी सफ़र आपके साथ और दुआ पढ़ लीजिए पहले दुआ पढ़ लीजिए क्या बात तो निकले हैं एयरपोर्ट को जाने के लिए हुसैन भाई हमारे साथ है हुसैन भाई आपको जो है हमारा जो मकसद था बुलाने का हमारे को जो शो हुआ आपको कैसा दिखा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है आप लोगों ने बहुत अच्छा किया आप लोगों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ मैं क्योंकि आप लोग ऐसा हंसाए अल्लाह ने आपको ऐसी आप लोगों को ऐसी एबिलिटी दी है और सलाहियत दी है कि माशाल्लाह बेहतरीन कलाकार हैं आप लोग अल्लाह आपको सेहत दे हमारी दुआएं आपके साथ भाई खुश तो हुए ना आप लोग कम्युनिटी पूरी अपनी भटकल की अल्हम्दुलिल्लाह पूरी की पूरी कम्युनिटी जो हुजूम बैठा हुआ था आप लोगों के सामने पूरा का पूरा हुजूम खुश हो गया अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाकअल्लाह आ चुके हैं एयरपोर्ट पे देखिए आप माशाल्लाह बहुत अच्छे अच्छे दुकाना है जाएंगे पहले बोर्डिंग करने शॉपिंग बाद में चार मीनार पे भी मिलते हैं तो नूर भाई की पॉपुलैरिटी देखिए आप कि ओमान के एयरपोर्ट पे लिखने लगा दिया नूर भाई का नाम देखो आप चावल मीठा बटर पानी और चमचे दिया गया जिसमें से बटर मैं गायब कर दिया और मीठा भी हल्लू जेब में डाल लिया भाई को बोल तो घर में काम में आता बोल के भी खाना वाना हो गया ज़बरदस्त तरीके से बेहतरीन खाना खा लिए और अब करेंगे आराम और उतरेंगे सीधा राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे भाई को बोल तो ऑलरेडी लास्ट टाइम पूरा बता दिया हमारा फ्लाइट का मामला बार बार चूप वही बताते रहे तो अच्छा नहीं दिखता ठीक है सो जाएंगे भैया दे रहे तड़ी भैया दे रहे अस्सलाम वालेकुम भाई कैसे आप अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है बहुत खुशी हुई मिलके नूर भाई से
क्या बात है। और ये फ्लाइट में अपने हैदराबाद के लोग इतने हैं मेरे को ऐसा दिख रहा मैं ओमान की फ़्लाइट में नहीं अमीरपेट की बस में चढ़ेगा सर का। माशाल्लाह घरेलू फीलिंग आ रही पूरी बस्ती में है सर का दिख रहा। चलिए मिलते हैं राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। अस्सलाम वालेकुम। बैक टू हैदराबाद। हम लोग आ चुके हैं हैदराबाद को। हमारा जो टूर था बहुत ही बेहतरीन बेबहरा किराक ज़बरदस्त था और जो भटकल की कम्युनिटी के लोग थे वो माशाल्लाह से बहुत ही मेहमान नवाज बहुत ही जो है अच्छे नेचर के और खिलाने पिलाने में बहुत दिलदार माशाल्लाह बहुत मज़ा आया। शो भी ग्रैंड सक्सेसफुल हुआ। और आतिफ भाई कैसा मज़ा? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त इंटरनेशनल पहली जो है ट्रिप थी मेरी अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह भटकल कम्युनिटी दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ मैं लोगों का कि इतना मतलब महसूस ही नहीं होने दिए कि बाहर गए हम लोग। घर की फीलिंग थी पूरी और माशाल्लाह अल्लाह उन लोगों को नज़र बद से बचाए और हमेशा ऐसे ही मिलजुल के रहने की तौफीक अता फरमाया। आमीन। और स्पेशली थैंक्स टू सैयद हुसैन भाई जो हमारे को बुलाए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और उम्मीद है आपको ये हमारा पूरी जर्नी का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करिए और अगला ब्लॉग अगला वीडियो बेभरा रहने वाला इंशाल्लाह। ठीक है चलिए जब तक दुआ में याद रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अस्सलामुअलैकुम अल्लाह हाफिज़।